वालेकुम जी क्या हाल है सबके खैरियत है आज मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ टाबा स्टाइल दाल चना दाल एक कप दाल है और दो टेबल स्पून इसमें लाल मसरों की दाल डालनी टमाटर जाएंगे मीडियम साइज़ के दो मीडियम साइज़ का एक प्याज़ है दो दोदद ग्रीन चिली है अदरक लहसन का पेस्ट थोड़ी सी पालक जाएगी हल्दी लाल मिर्च और नमक हंसबेका हल्दी एक टीस्पून है और हाफ टेबल स्पून लाल मिर्च है दाल अच्छे से वाश करके इसका पानी आपने इसके अंदर ही डालना है पालक मसाले <laughs> पानी तकरीबन एक लीटर पानी है इसको हम बंद करके प्रेशर लगाएंगे पंद्रह मिनट ताकि दाल पालक जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए आपस में तो फिर नेक्स्ट देखते प्रेशर बंद कर दिया अभी पंद्रह मिनट के बाद खोलते हैं पंद्रह मिनट तो हो गया अब हम करेंगे प्रेशर बंद दाल हमारी अच्छे से बन गई है। इसमें जो पानी है उसको हम खुश्क करेंगे यहाँ पे। जो थोड़ा पानी बचा ना, इसको यहाँ पे खुश्क करके तो फिर नेक्स्ट हैं। दाल हमारी जब ये शक्ल में आ जाए तो आपने इसको नीचे उतार लेना उसके बाद में जो इसके अंदर मसाला जाएगा वो हम बनाएंगे तो वो आपको दिखाते हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिएगा अब आपको दिखाते हैं इसका मसाला कैसे बनाऊंगा पैन हमने रख दिया इसमें जाएगा हमारा ऑयल तकरीबन एक कप से थोड़ा सा कम डालना क्योंकि ये आप घी भी यूज़ कर सकते हैं मक्खन भी यूज़ कर सकते हैं होटलों और रेस्टोरेंट में क्या होता है दाल को ऐसे रेडी करके रख लेते हैं जैसे ही कस्टमर आता है तो ये ऐसे तड़का सा लगा के उनको दे देते हैं इंशाल्लाह ये आज आप देखेंगे आपको पसंद आएगी यहाँ पे अदरक लहसुन जाएगा यहाँ पे हमारी ग्रीन चिली और टमाटर चाहिए हुई लाल मिर्च धनिया पाउडर जीरा पाउडर टमाटरों को अच्छे से मैश करके फिर इसको दाल के ऊपर डाल ये देखें ये शक्ल आ जाए ठीक है तो फिर इसको हम नीचे उतारेंगे अपनी दाल को वापस ऊपर रखेंगे इसमें जाएगा ये इसमें जाएगा अभी हम सर्व करते हैं तो आपको दिखाते हैं ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा हमें बताइएगा कमेंट करके कैसी बनी हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा अल्लाह ताला आपको अपने सामान में रखे अल्लाह हाफिज़